दोस्तों ये लड़का स्कूल स्पोर्ट्स में फर्स्ट आता है, इसलिए टीचर इसको 3-3 खाना खजाना स्नैक्स कुरकुरे के पैकेट खरीद कर देती है। फिर वो नाचते नाचते सारे पैकेट मेरे पास लाता है और मुझे खोलने के लिए कहता है। तो चलिए गाइस फटाफट से इन पैकेटों को खोल लेते हैं। और जैसे ही हमने पहला वाला पैकेट खोला तो उसके अंदर से हमें एक ब्लैक कलर का चश्मा मिल गया। और जैसे ही हमने दूसरा वाला पैकेट खोला तो उसके अंदर से हमें एक फॉर्मूला 1 वाली रेसिंग कार मिल गई। और ये आखिरी वाला पैकेट खोलने से पहले वीडियो को एक लाइक देकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये क्या, इसके अंदर से तो हमें एक घुमाने वाला स्पिनर मिल गया।